अरे ये गोली की आवाज कहाँ से आ रही है? अरे इतने सारे ज़ॉम्बी। अरे भाई ऐसे भाग के क्यों आ रहे हो? और ये तुम्हारे हाथ में गन क्यों अरे है? भाई पीछे बहुत खतरनाक ज़ॉम्बी है, अभी उनको मार के आ रहा हूँ। क्या ज़ॉम्बी? भाई मेरी बात मानो तो यहाँ से चले जाओ। मुझे आगे जाके देखना होगा। ये तो ज़ॉम्बी है। वो भाई तो सच बोल रहा था। आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें।